वेलकम टू नर्सिंग वाईफाई इन्फॉर्मेट। आज डिस्कस करेंगे अब नॉर्मल ब्रीथिंग साउंड पे। नॉर्मल साउंड अकॉर्डिंग टू लोकेशंस 3 प्रकार के होते हैं। फर्स्ट है ब्रोंकियल साउंड, जिसको अपन लिसन कर सकते हैं ओवर द ट्रेकिया, ओवर द मेनिब्रियम जो पोर्शन है वहाँ पर। रिजल्टिंग किस कारण से ब्रोंकियल साउंड सुनाई देते हैं? रिजल्टिंग ऑफ एयर पासिंग थ्रू द लार्जर एयरवे। जब लार्जर एयरवे से एयर पास होती है तब ब्रोंकियल साउंड सुनाई देते हैं, जिनका कैसे होते हो, लाउड होते हैं, हार्श होते हैं, थोड़ा सा हाई पिच्ड होते हैं, और एक्सपायरेशन लॉन्गर देन इंस्पायरेशन। मीन्स जब एक्सपायरेशन करता है वो ज़्यादा होता है देन इंस्पायरेशन के, तभी अच्छे से सुनाई नहीं देते। दूसरा है आपके पास वेसिकुलर साउंड, जो आपको एंटायर फील्ड ऑफ लंग्स एक्सेप्ट लार्जर एयरवे, लार्जर एयरवे को छोड़कर बाकी एंटायर लंग्स में आपको सुनाई देंगे। ये किस कारण से दिखाई देते हैं? रिजल्टिंग ऑफ एयर मूविंग इन द एंड आउट ऑफ एल्वेलाई। एल्वेलाई से जब एयर अंदर जाती है एंड बाहर आती है तब आप सुनाई देते हैं। मे बी रिफ्लेक्ट साउंड इन लार्जर पासेज दैट इज ट्रांसमिट थ्रू द लंग्स टिश्यूज़ के थ्रू जब पास करती है तब सुनाई देते हैं। साउंड और क्वाइट होते हैं, लो पिच होते हैं, इंस्पायरेशन लॉन्गर होता है देन एक्सपायरेशन बच्चे सुनाई देते हैं। ओवर द मोस्ट ऑफ लंग्स, बहुत लंग्स के चारों ओर या कहीं भी आप सुन सकते हो। नेक्स्ट है आपके पास थर्ड साउंड ब्रोंकियोवेसिकुलर साउंड नियर द मेन स्टेम ब्रोंकाई। जो लास्ट ब्रोंकाई होती है जो एल्वेलाई से जुड़ी होती है स्टेम ब्रोंकाई बोलते हैं। तो रिजल्टिंग ऑफ एयर मूविंग थ्रू स्मॉलर एयरवे पासेज, छोटे एयरवे से जब एयर निकलती है तो आपको वहाँ पर सुनाई देते हैं इजीली। ठीक है, कैसे होते हैं? साउंड आर हाई मॉडरेट पिच के होते हैं, नॉर्मल पिच, एम्ब्रेजी थोड़े कर्कश टाइप होते हैं। इंस्पायरेटरी एंड एक्सपायरेटरी आर इक्वल फेज, दोनों फेज क्या होता है, दोनों में इक्वल होता है। इंस्पायरेशन भी इक्वल है देन इक्वल टू एक्सपायरेशन। कैन बी हेयर बिटवीन द स्केपुला, जो स्केपुला बोन है उसके बीच में आप इनको सुन सकते हैं। नेक्स्ट आपके पास मिलेगा जो अब बात करते हैं अपन अबनॉर्मल साउंड्स की। तो अबनॉर्मल ब्रीथिंग साउंड्स को अपन क्या बोलते हैं? एडवेंटियस ब्रीथिंग साउंड। फर्स्ट है आपके पास फाइन क्रेकल साउंड्स। कौन सा? फाइन क्रेकल साउंड क्यों उत्पन्न होते हैं? तो देखिए, रिजल्ट ऑफ सडन ओपनिंग स्मॉल एयरवे एंड एल्वेलाई डेट कंटेंट फ्लूइड। जो एयरवे एंड स्मॉल एल्वेलाई होते हैं जब उनमें फ्लूइड होता है और सडनली ओपन होते हैं, जब एयर जाती है सडनली ओपन होते हैं, जो साउंड आते हैं उनको बोलते हैं फाइन क्रेकल्स, क्योंकि एयर के अंदर जाएगा तो वो क्रेकल साउंड उत्पन्न करेगा। जो कि कैसे होते हैं? शॉर्ट पिच, शॉर्ट होते हैं थोड़े समय के लिए। हाई पिच बबलिंग साउंड, जैसे बबल्स होते हैं वाटर के अंदर, बबल्स लाइक साउंड्स होते हैं। मोस्ट कॉमन ड्यूरिंग इंस्पिरेशन, जो कि मोस्ट कॉमन कब सुनाई देते हैं? जब इंस्पिरेशन करते हैं अपन तब। और कौन कौन से डिजीज मोस्ट कॉमन है? तो फर्स्ट है आपके पास निमोनिया, दूसरा आपका पल्मोनरी इडीमा, तीसरा आपके पास पल्मोनरी फाइब्रोसिस, इनमें मोस्ट कॉमनली दिखाई देता है। अब देखिए सेकंड टाइप ऑफ जो क्रेकल्स होते हैं, कोर्स क्रेकल्स, एरियल साउंड में इनको बोलते हैं। तो एयर पासेस थ्रू एयरवे इंटरमिटेड ऑकर्ड बाय म्यूकस, जो कि लो पिच बबलिंग साउंड होते हैं। ठीक है, लो पिच बबलिंग साउंड होते हैं। मोस्ट कॉमनली इंस्पायरेशन एट द टाइम ऑफ एक्सपायरेशन इसको सुनने को मिलता है। किसके साथ मोस्टली देखने को मिलेगा आपको? कोर्स क्रेकल रियल साउंड आपको निमोनिया, सीओपीडी, पल्मोनरी एडिमा के साथ देखने को मिलेगा। इसके बाद थर्ड साउंड आता है आपके पास विजिंग साउंड, रिजल्टिंग ऑफ एयर पासेज थ्रू नेरो स्मॉल एयरवे। नेरो या कॉन्स्ट्रिक्ट एयरवे से जब एयर पास होती है तो आपको विजिंग साउंड या विसिल लाइक साउंड सुनाई देते हैं। साउंड हाई पिच के म्यूजिकल होते हैं एंड लो पिच, एंड जो लो पिच साउंड होते हैं रम्बलिंग साउंड को बोलते हैं सोनोरस विजिंग। थोड़ा जो साउंड्स आएगा वो प्रॉपर नहीं होगा। मोस्ट कॉमनली ऑन एक्सपायरेशन जब एयरवे बाहर निकालेंगे तब आप उनको सुनाई देंगे। एसोसिएट विद अस्थमा के साथ मोस्ट कॉमनली फाइंडिंग देखने को मिलती है विजिंग साउंड। एंड पार्शियल ऑब्स्ट्रक्शंस हो जाए आपके ट्रेकिया में या साउंड जहाँ से एयर पास होते हैं उनमें एयरवे में, तब भी साउंड सुनाई दे सकता है। नेक्स्ट है बस प्लूरल फ्रिक्शन रब, रिजल्टिंग ऑफ रफेस प्लूरल सरफेस जब होती है एक दूसरे से रब करती तब ये साउंड आपको सुनाई देंगे। साउंड आर क्रैकलिंग एंड ग्रेंटिंग साउंड्स लाइक होंगे। मोस्ट कॉमनली ड्यूरिंग हाइट या इंस्पायरेशन के टाइम आपको सुनाई देंगे। एसोसिएटेड विद कोज ऑफ इन्फ्लामेशन प्लूरा, प्लूरा लेयर की जो प्लूरल लंग्स की जो कवरिंग होती है प्लूरा, उसमें इन्फ्लामेशन ज़्यादा, इन्फ्लामेशन की वजह से वो दोनों एक दूसरे से फ्रिक्शंस करती है। फ्रिक्शंस करने को अपन प्लूरल फ्रिक्शन रब साउंड बोल सकते हैं। अब वहाँ पे बात करते हैं अपन डिफरेंस बिटवीन अस्थमा एंड ट्रेकियोमलेशिया। दोनों में काफ़ी क्लोज रिलेशनशिप होता है। अस्थमा के अंदर विजिंग
हाई पिच साउंड, डिफ्यूज एंड म्यूजिकल साउंड होते हैं। इम्प्रूव विथ बीटा एगोनिस्ट, जब बीटा एगोनिस्ट देंगे तो ये उसके साथ सही हो जाएगा, मतलब जो विजिंग साउंड है वो रिलीव हो जाएंगे। दूसरी ओर है आपके पास ट्रेकियोमलेशिया, डेट इज़ एक कंडीशन से ट्रेकिया की एंड डिजीज कंडीशन है। तो विजिंग साउंड होंगे इसमें भी प्रो लो पिच होंगे एंड सेंट्रल होमोपोनस होंगी वर्सनिंग विथ बीटा एगोनिस्ट, मतलब बीटा एगोनिस्ट देने पर ज़्यादा सिम्टम्स सीवियर हो जाएंगी, कंडीशन सीवियर हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर अपन ने बात की टोटली 3-4 तरह के साउंड्स की बात की है जो कि अबनॉर्मल है ड्यूरिंग रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम से रिलेटेड है एंड इन्फेक्शन से रिलेटेड है लंग्स की। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग द नर्सिंग वाईफाई प्रेजेंटेड बाय द दिलीप रलवर।